हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं आपको बताऊंगा कि 2541 DW में जैसे ही ऑन करता हूँ आवाज़ आती है। यही ये जो प्रॉब्लम आती है ये टोनर यूनिट की गरारी कटने की वजह से आती है। टोनर डालोगे तो ठीक हो जाएगा। ये मेरे पास प्रिंटेक्स का टोनर है, इसको मैं अभी इसमें डालूँगा। इसको डालने के बाद ये ठीक हो जाएगा। देख सकते हैं साउंड चलेगी। अगर हमारी आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें।